हेलो गाइस, मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सबों के संग एक नए वीडियो के साथ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ कि 2020 की एक और न्यू रिंगटोन्स एप्लीकेशन के बारे में। तो वैसे इस एप्लीकेशन का डाउनलोडिंग लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो उधर जाके इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलेगा, इस वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलेगा, उस एप्लीकेशन में जाते हैं। यहाँ पर देखिए, इस एप्लीकेशन का नाम है न्यू रिंगटोन्स। तो यहाँ पर सिंपली जाते हैं। जाने के बाद यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन्स आपको मिलते हैं, जैसे कि ये देखिए, बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग वीडियोस। और अगर इसको आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो सिंपली इसके बीच में आपको टैप करना है। उसके बाद आप यहाँ पर इसको रिंगटोन के लिए सेव कर सकते हो। यहाँ पर देखिए, सबसे पहला जो डॉट डॉट दिख रहा है उस पर क्लिक करना है आपको। इसके बाद रिंगटोन या फिर अलार्म या फिर कॉन्टैक्ट, जहाँ पर भी आप सेव करना चाहते हो सेव कीजिए। तो यही था दोस्तों, छोटा मोटा एप्लीकेशन रिव्यू आप लोगों से देने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिएगा।